क्या गिर गया? ये गिर गया ना भाई। ओए भाई कसं पडलं? काय माहिती। तो वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल अक्षय 89। तो उम्मीद हो कि आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो जस्ट एक राइड होने वाला है RX 135 पे। और काफ़ी दिन हो गए मैंने मोटो व्लॉगिंग की नहीं, तो इसीलिए सोचा कि एक राइड करते आज। तो उसी के रिलेटेड आज ये वीडियो हो रहेगा। और सामने जो है काफ़ी रश है, अभी थोड़ा भगाते हैं। देख रहा था वो छोटा बच्चा का। और ये है MGM हॉस्पिटल औरंगाबाद। और अभी आगे रोड काफ़ी अच्छे बन गए, तो इतने ख़राब रास्ते बिना आगे क्या और ऐसी गाड़ी जब आप चलाते हो ना, तो ऐसी गाड़ी में ब्रेक्स भी काफ़ी अच्छे होने चाहिए। जैसे कि हमने अभी देखा कि सामने एक बस आ गई थी अचानक से, तो ब्रेक मारना पड़ा मुझे। तो आपको ये कैसा लगा आईना मेरा गाड़ी का? स्पेशली बनवाया है, मंगाया है। इसका साउंड जो है अभी काफ़ी बढ़िया आ रहा है जब से मैंने सर्विसिंग कराया है ना बाइक का। मतलब एकदम से आवाज़ खुल गया इस बाइक का। और ये 100 से ज़्यादा थोड़ा सा लाउड बाइक है, बिकॉज दिस इज़ 135। ये है मेरा दोस्त। चलना मैं ये करते हैं। तो अभी हम यहाँ पे रुके थे सर्विसिंग के लिए, फिर मेरे दोस्त का बाइक है यहाँ पे। और अभी हम यहाँ जा रहे हैं, यहाँ से फिर से वापस। थोड़ा संभलो बेटा। हाइट क्या हाल है? क्या गिर गया? ये गिर गया ना भाई। ओए भाई कसं पडलं? काय माहिती। नट कुठे यायचा? अरे नट होता ना इथे ना मग. काय करायचं याला? कुठले रे? कवर असतो कवर. लागेल बरं. तो अभी आपने देखा कि मेरे बाइक का साइड स्टैंड गिर गया था नीचे। तो अभी हम थैंक गॉड कि हम अभी गैरेज पे ही थे। तो यहाँ पे जो चीज़ है वो अभी हमारा लगा के देंगे, तो देखते हैं वो भी क्या करते हैं। वो लेट आगी। और 2 मिनट में कर दिया इन्होंने काम, एक्सपर्ट है। और एकदम पक्का कर दिया। क्या नाम है आपका? मेरा सुमित वाकोडे। इनका नाम सुमित वाकोडे है और ये इनका गैराज है, साई ऑटोमोबाइल। तो आपका अगर आप औरंगाबाद में होगे तो आप कभी भी यहाँ पे आ जाओ, और आपका जो भी सर्विसिंग वगैरह रहेगा तो आप कर सकते हो। और यहाँ पे क्या क्या होता है? यहाँ पे सर्विसिंग, सभी गाड़ी की सर्विसिंग होती है। हाँ, अपनी यामा का एक्सपर्ट हो, क्योंकि यामा का बहुत सारी गाड़ियाँ आती हैं। और ये यामा के एक्सपर्ट है। अगर आपके पास यामा का बाइक होगा तो आप यहाँ पे ज़रूर विज़िट कीजिए। और ये औरंगाबाद में, और इसका एड्रेस मुझे बता देंगे आपको। और ये इनका कार्ड है, आप ये पॉज करके देख लो, तो कुछ भी काम हुआ तो आप इनके पास ही आएगा। तो अभी मेरे बाइक का साइड फुटरेस्ट गिर गया था, तो अभी यहाँ पे मैंने काम कर लिया उसका। तो अभी चलते ब्लॉग बनाते हैं।
महीनों के बाद जब निकलते हैं ना गाड़ी लेके एकदम फील आ जाता है। और अभी जो आपने गैरेज देखा था वो जो वहाँ पे मैकेनिक थे वो एक्चुअली यामाहा के स्पेशलिस्ट है। और अगर आप औरंगाबाद में होंगे तो प्लीज़ उनका गैरेज पे आप एक बार ज़रूर विज़िट करना। अच्छी गाड़ी सर्विस करते हैं, आप भी एक बार ट्राई ज़रूर करना वहाँ पे। चलिए अभी आज के लिए इतना ही रखते हैं और यहीं पे आज हम वीडियो एंड करते हैं। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये आज का डेली ब्लॉग कैसा लगा है RX135 है। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना ऐसा ही कुछ वीडियो देखने के लिए। थैंक यू एंड कीप लविंग मी एंड राइड सेफ।